हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप? आई होप आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। मैं डॉक्टर राजीव गुप्ता अपने चैनल पर आप सभी व्यूअर्स का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहा हूं वह एक कफ सायरप है। रिव्यू को करूं स्टार्ट, उसके पहले करूंगा मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। आइए रिव्यू को स्टार्ट करते हैं। एक चीज़ और कहना चाहूँगा, वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप ना करें। स्किप करने के कारण आप अधूरी जानकारी प्राप्त करते हैं जो आपके किसी काम की नहीं रहती है, इसलिए कृपया पूरा वीडियो को अवश्य देखें। फ्रेंड्स, ऑन स्क्रीन जैसे सामने आप देख पा रहे हैं, टॉक्सिरिल LS ब्रांड नेम का एक कफ सायरप है। यह 50 ml की क्वांटिटी में उपलब्ध है। 100 ml की पैकिंग में भी यह मार्केट में उपलब्ध होता है। इस मेडिसिन में एम्ब्रोक्सोल HCl, लिवोसाल्बुटामोल और गोएफेंसिन 3 प्रोडक्ट का कॉम्बिनेशन है। देख लेते हैं इसमें कौन सा प्रोडक्ट किस मात्रा में किस अनुपात में उपस्थित है। फ्रेंड्स, जैसे स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, कंपोजिशन ईच 5 ml कंटेंस एम्ब्रोक्सोल HCl इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंगली 15 mg है। लिवोसाल्बुटामोल सल्फेट इक्वल टू लिवोसाल्बुटामोल 0.5 mg है। इसके बाद गोएफेंसिन इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंगली 50 mg है। साथ ही इसमें मेंथॉल फ्लेवर्ड सायरप बेस है। बात करते हैं अब इसके डोज की। इस प्रोडक्ट को 10 ml मॉर्निंग और इवनिंग में लेना चाहिए एडल्ट के लिए। बच्चों के लिए इसे 5 ml मॉर्निंग और 5 ml इवनिंग में लिया जाना चाहिए। अब बात करते हैं इस मेडिसिन के उपयोग की। यह जनरली ड्राई कफ में इस्तेमाल किया जाता है। साथ साथ लिवोसाल्बुटामोल होने के कारण यह अस्थमेटिक कफ में भी बहुत हेल्पफुल है। फ्रेंड्स, यह था एक छोटा सा वीडियो सायरप टॉक्सिरिल LS के ऊपर। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल प्रमोट करने में प्लीज़ हेल्प करें। इस वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्दी किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ फिर आपके साथ होऊंगा। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।